मुलाकात इंशा अमरीगो कहानी शारिटी डिजनी रिसोर्ट की चमकती धूप में कॉलेज के बरसों पहले बिछड़े दोस्तों से दोबारा मिलने की खुशी काबिल दीद थी फौजिया बच्चों के अमराज की मुमताज़ माहिर होने के अलावा पाकिस्तानी अमेरिकन फिजिशियंस में तालीमी सरगर्मियों के हवाले से काबिल एहतराम समझी जाती है मंसूर उनकी बेगम राना भी टेम्पा के जाने माने फिजिशियंस में शुमार होते हैं। लेकिन मुलाकात के इस पुरतपाक लम्हे में हम सब कुछ और न थे बल्कि दमकते चेहरे और जज्बात लिए सिर्फ और सिर्फ कॉलेज के नौजवान दोस्त थे मिलाप का ये लम्हा बहुत पुरतपाक था तीनों बच्चे हम पुराने दोस्तों की नौजवानों जैसी खुशी और बेतकल्लफी को देखकर कुछ दूर खड़े महजूज होते रहे फिर हमने अपने तीनों बच्चों से अपने तीनों दोस्तों का तारुफ करवाया और कुछ देर तक खुशगवार बातें होती रहीं मिलने मिलाने का ये मुख्तसर दौर खत्म हुआ तो हजब प्रोग्राम बच्चे अपने तौर पर चंद घंटों की सैरो तफरी के लिए अलग रवाना हो गए और हम पांचों जो अब जहनी तौर पर ऑस्ट्रेलिया और नौजवानी की कैफियत की मुकम्मल गिरफ्त में थे डिजनी केबल कार के स्टेशन की जानब बढ़े और इसमें सवार हो गए केबल कार इतनी कुशादा थी कि हम पांचों दोस्त बा आमने सामने बैठ गए डिजनी रिसोर्ट और उसके मजाफत के मनाजिर केबल कार की ऊंचाई से बहुत दिलकश दिखाई देते हैं लेकिन हम सब की तवज्जो इससे भी कहीं ज्यादा दिलकश और दिलचस्प कॉलेज के जमाने की जानेब मबजूल थी टीन एजर्स की तरह जरा जरा सी बात पर कलकारियां मारते हुए हम एक दूसरे का हाल अहवाल पूछते रहे हम सब की दोस्ती तो खैर मुकम्मल हम आहंगी की भरपूर मिसाल थी बल्कि मोना और फौजिया की दोस्ती तो स्कूल की क्लास वन जितनी पुरानी है केबलकार की ऊंचाई से और लेंडो के सब्जादारों को देखते हुए मुझे अमरीकी तारीख में दोस्ती की एक कहानी का ख्याल आया बीसवीं सदी के अवाइल में नस्ली कशीदगी के दरमियान दो गैर मतवका दोस्तों का जिक्र मिलता है सारा एक अफ्रीकी नजाद अमरीकी खातून और एमिली एक सफेद फार्म कोकेजियन खातून फूलों की दुकान पर एक साथ काम करते हुए और गुलदस्ते आरास्ता करते हुए वो अपनी अपनी जिंदगी से जुड़ी कहानियों में अपने ख्वाबों और उम्मीदों का तबादला किया करती थी यूं उनकी दोस्ती परवान चढ़ने लगी ये उस दौर के माशरती उसूलों से इनहराफ था जब उन्हें समाजी मुश्किल का सामना करना पड़ा तो उन्होंने नस्ली इख्तलाफात तस्लीम करते हुए भी एक दूसरे का साथ दिया दोनों ने मिलकर एक छोटा सा खूबसूरत बाग बनाया जहाँ हम आहंगी के गुलाब और अफामो तफीम के कवल खिलने लगे उनकी पुरखलूज दोस्ती ने उनकी बिरादरी को इतिहाद की ताकत फराहम की थी तकसीम को खत्म करने और तनवो को कबूल करने में पाई जाने वाली खूबसूरती को पा लेने का हौसला दिया था केबल कार का अगला स्टेशन आया तो हम किसी अच्छी सी लंच की जगह पर बैठकर मजीद का इरादा लिए उतर गए मालूम हुआ कि सारे रेस्तोरां डिज्नी रिसॉर्ट ही में हैं। वापसी का सफर इख्तियार किया गया मेजबानों का असरार था कि हमें रिसॉर्ट के किसी हाई एंड और पौश रेस्तोरां में लंच करवाया जाए जबकि हमने किसी बेतकल्लुफ देसी रेस्तोरां, जो कॉलेज कैंटीन के माहौल से करीब तर हो में लंच की तजवीज दी देसी मिजाज और बेतकल्लुफ माहौल के हवाले से औरलैंडो के पाकिस्तानी रेस्तोरान चार्ट हाउस का इंतखाब हुआ हम पांचों मंसूर और राणा की कुशादा और आरामदेह एसयूवी में सवार होकर चार्ट हाउस की जानब रवाना हुए जारी है वैल्यूवर्सिटी शारख अली